इस आदमी ने अपनी सारी सेविंग से एक आइलैंड खरीदा, एक सुनसान आइलैंड जिसपे कोई आता जाता भी नहीं था। फिर वहाँ पे जो उसने किया वो किसी ने सोचा भी नहीं होगा। ब्रेंडन उस आइलैंड पे 40 साल तक रहे, जहाँ पर उन्होंने 60,000 से ज्यादा पेड़ लगाए। इसकी वजह से कई नई टाइप्स की बर्ड्स का आना शुरू हुआ, कई किलोमीटर तक पैदल चलने का रास्ता बनाया और पूरे आइलैंड को ही बदल के रख दिया। इसे देखते हुए सऊदी के एक प्रिंस ने उस आइलैंड के बदले $50 मिलियन देने का ऑफर किया, लेकिन फिर जो ब्रेंडन ने किया वो किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। ब्रेंडन सीधा सीधा सऊदी के प्रिंस को मना कर देते हैं और 40 साल उस आइलैंड पे रहने के बाद 2012 में उनकी डेथ हो गई, जिसके बाद गवर्नमेंट ने उस आइलैंड को नेशनल पार्क बना दिया। सब्सक्राइब जरूर करना।